काबा में बारिश की वजह से न सिर्फ मौसम खुशगवार हो गया, बल्कि बैतुल्लाह की ज़ियारत के लिए आने वाले उम्रा ज़ायरीन भी इस मौसम से सरशार हो गए। बहरान रहमत के दौरान भी बैतुल्लाह में ज़ायरीन और मोतमरीन की आमद और तवाफ़ काबा का सिलसिला जारी रहा। बारिश में तवाफ़ काबा और मस्जिद हराम में इबादत के रूह परवर मनाजिर सामने आए हैं।